अरे मुझे क्या हो नेताजी? मुझे इन्फ्लुएंजा से एलर्जी है। ओह, मैं पानी लाती हूँ। हाँ, एक सेकंड। नेताजी, पानी पानी। फर्क है। उसने भी जिम्मेदारी उठानी थी कि जब तक उसकी सुमन भाभी वापस नहीं आएगी ना, वो अपने पूरे परिवार का ख्याल रखे। उसे वैसे ही किया, उसने हमारे परिवार का ख्याल रखा। तुम हमारे घर से बड़ी चली गई थी, लेकिन हमारी जिंदगी से हो गई थी। नहीं थी तो दिन भर तो नहीं थी दिन भर सुमन चाची का कहती थी। रखे उसने पूरी जिम्मेदारी उठाई क्योंकि जब तक उसकी सुमन भाभी वापस नहीं निकला तब तक वो पूरे परिवार का ख्याल रखे। उसने रखा। निकले हमारे घर से हमारी जिंदगी से। बैठिए। मेरे बगैर कैसे? रिलेशन के बगैर कैसे? आप उसके साथ रह गए, सीधे रास्ते के साथ रहे। सारी चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि करूँ तो क्या करूँ। सच में सारी चीज़ें इतनी कॉम्प्लिकेटेड है कि मुझे समझ नहीं आ रहा क्या सही है, क्या मैं करूँ तो क्या करूँ। कॉम्प्लिकेटेड है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या सही है क्या गलत है। मुझे कुछ समझ नहीं। मैं आपको छोड़ रही नेताजी। वादा करता हमेशा मुझसे प्यार करें।